कुछ भाई एक सब्सक्राइबर का कमेंट आया है, उनका बजट है 18,000 से 20,000, उनको ऑफिस यूज के लिए पीसी बिल्ड कराना है, तो आप क्या सजेस्ट करोगे? अगर उनको ऑफिस वर्क के लिए करना है तो 18 से 20 क्यों इन्वेस्ट करें, 15,000 में आपको एक अच्छा पीसी सजेशन देता हूँ। Ryzen 3 का 3200G प्रोसेसर आएगा, 4 कोर 4 थ्रेड का। MSI का A520 मदरबोर्ड आएगा 2 रैम स्लॉट के साथ। 512GB की SATA SSD आएगी, 8GB की 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम आएगी और कैबिनेट आएगा। ये कंप्लीट सेटअप इनको 15,000 में जाएगा और ये एसेसरीज फ्री आएगी उनको। इसमें एक स्पीकर आएगा, वाईफाई डोंगल, ब्लूटूथ डोंगल, माउस पैड और कीबोर्ड माउस कॉम्बो, ये उनको फ्री आएगा। तो अगर आपको ये बजट है 15,000, तो आप विजिट कर सकते हो आज ये डिजिटल अलायंस को और ये गिफ्ट ले जाना मत भूलना।